ଅସ୍କର ମୁସ୍ନିଗ୍ଧା ବ୍ୟକ୍ତି ହେଉ ବା ଦେଶ ବେଳେବେଳେ ଏମାନେ କରନ୍ତି କିଛି ଐତିହାସିକ ଭୁଲ କିନ୍ତୁ ସେ ଭୁଲକୁ ସୁଧାରିବାକୁ ଲୋଡ଼ା ଏକ ବଡ଼ ପଦକ୍ଷେପ ଯାହା ପୂର୍ବରୁ ସମସ୍ତ ତ୍ରୁଟି ଏବଂ ଅବହେଳାକୁ ଦୂର କରି ସୃଷ୍ଟି କରେ ନୂଆ ଉଦାହରଣ ସେହିଭଳି ଏକ ଭୁଲ ଇସ୍ରାଏଲ ସହ ସମ୍ପର୍କ ସୃଷ୍ଟି ଏବଂ ରକ୍ଷା ଦିଗରେ ହୋଇଥିଲା ଏହାର କାରଣ ଆଭ୍ୟନ୍ତରୀଣ ରାଜନୀତି ହେଉ ବା ଅନ୍ୟ ଦେଶ ସହ କୂଟନୀତି କିନ୍ତୁ ଏବେ ସେ ଐତିହାସିକ ତ୍ରୁଟି ସୁଧାରିବାକୁ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି ବଡ଼ ଉଦ୍ୟମ ସନ୍ତୁଳନ ବା ସନ୍ତୁଷ୍ଟି ନୁହେଁ ସହୃଦୟତା ଓ ସ୍ୱାଭାବିକତାର ଏକ ବଡ଼ ପ୍ରୟାସ ମୋଦିଙ୍କର ଇସ୍ରାଏଲ ଗସ୍ତ ଉଭୟ ଦେଶ ସ୍ୱାଧୀନ ହେବାର 70 ବର୍ଷ ପରେ ଆନୁଷ୍ଠାନିକ କୂଟନୈତିକ ସମ୍ପର୍କ ଆରମ୍ଭ ହେବାର 25 ବର୍ଷ ପରେ ଯେକୌଣସି ଭାରତୀୟ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ଏହା ପ୍ରଥମ ଇସ୍ରାଏଲ ଗସ୍ତ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି ମୋଦିଙ୍କର ମିଶନ ଇସ୍ରାଏଲ ମୋଦିଙ୍କ ଇସ୍ରାଏଲ ଗସ୍ତ ଉପରେ ନଜର ବିଶ୍ୱର ଦୁଇ ଶକ୍ତିଶାଳୀ ଦେଶର ମୁଖ୍ୟ ଯେତେବେଳେ ଆଲୋଚନା କରିବେ ସାରା ବିଶ୍ୱ ନିଶ୍ଚୟ ଏହା ଉପରେ ନଜର ରଖିବ ତେଣୁ କେବଳ ଇସ୍ରାଏଲ ବା ଭାରତ ନୁହେଁ ସାରା ବିଶ୍ୱର ଫୋକସରେ ମୋଦିଙ୍କର ମିଶନ ଇସ୍ରାଏଲ କେବଳ ସେତିକି ନୁହେଁ ଏ ଗସ୍ତ ଅନେକ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ସୃଷ୍ଟି କରିଛି ନୂଆ ଇତିହାସ ସତୁରୀ ବର୍ଷର ସମ୍ପର୍କରେ ସ୍ମରଣୀୟ ମୋଡ଼ ପାଖାପାଖି ଦୁଇ ଶକ୍ତିଶାଳୀ ଦେଶ ଭେଟ ହେବେ ଦୁଇ ପ୍ରଭାବଶାଳୀ ରାଷ୍ଟ୍ରପକ୍ଷ ସୃଷ୍ଟି ହେବ ବନ୍ଧୁତା ଏବଂ ସଫଳତାର ନୂଆ ଅଧ୍ୟାୟ ଭାରତୀୟ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ପ୍ରଥମ ଇସ୍ରାଏଲ ଗସ୍ତ ମୋଦିଙ୍କ ଏ ଗସ୍ତ ଉପରେ ସାରା ବିଶ୍ୱର ନଜର ଇସ୍ରାଏଲ ସୃଷ୍ଟି ହେବାର 70 ବର୍ଷ ହେଲାଣି କିନ୍ତୁ ସେବେଠୁ କୌଣସି ଭାରତୀୟ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଇସ୍ରାଏଲ ଗସ୍ତ କରିନାହାନ୍ତି ଇସ୍ରାଏଲ ଗସ୍ତରେ ଯିବାରେ ମୋଦି ହେଉଛନ୍ତି ପ୍ରଥମ ଭାରତୀୟ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ବିଶ୍ୱର ଅନ୍ୟତମ ଶକ୍ତିଶାଳୀ ଦେଶକୁ ଯାଉଛନ୍ତି ବିଶ୍ୱର ସବୁଠୁ ବଡ଼ ଗଣତାନ୍ତ୍ରିକ ଦେଶର ମୁଖ୍ୟ ଏହି ଗସ୍ତରୁ ଅନେକ ଆଶା ରଖିଛନ୍ତି ଉଭୟ ଦେଶ ଦ୍ୱିପାକ୍ଷିକ ସମ୍ପର୍କ ବଢ଼ିବ ଦୁଇ ଦେଶର ବନ୍ଧୁତାକୁ ମିଳିବ ନୂଆ ପରିଚୟ ଏକାଠି ହେବେ ଦୁଇ ଶକ୍ତିଶାଳୀ ରାଷ୍ଟ୍ର ସେଥିପାଇଁ ତ ମୋଦିଙ୍କ ଇସ୍ରାଏଲ ଗସ୍ତ ଉପରେ ସାରା ବିଶ୍ୱର ନଜର ଏ ଗସ୍ତର ବହୁ ପୂର୍ବରୁ ଇସ୍ରାଏଲରେ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି ମୋଦି କ୍ରେଜ୍ ଅବଶ୍ୟ ଇସ୍ରାଏଲ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ବେଞ୍ଜାମିନ୍ ନେତାନ୍ୟାହୁଙ୍କୁ ପ୍ରଥମ ଥର ଭେଟୁନାହାନ୍ତି ମୋଦି ପୂର୍ବରୁ 2014 ଜାତିସଂଘର ସାଧାରଣ ପରିଷଦ ବୈଠକ ଅବସରରେ ପରସ୍ପରକୁ ଭେଟିଥିଲେ ଏହି ଦୁଇ ନେତା ସେତେବେଳେ ମୋଦିଙ୍କୁ ମିଳିଥିଲା ଇସ୍ରାଏଲ ଆସିବାର ନିମନ୍ତ୍ରଣ ତା ପୂର୍ବରୁ ବି 2006 ଗୁଜରାଟ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଭାବରେ ଇସ୍ରାଏଲ ଗସ୍ତରେ ଯାଇସାରିଛନ୍ତି ମୋଦି ଭାରତ ଇସ୍ରାଏଲ ସମ୍ପର୍କ ଅନେକ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଖାସ୍ କରି ଭାରତର ପ୍ରତିରକ୍ଷା ଏବଂ କୃଷି ପ୍ରଗତି କ୍ଷେତ୍ରରେ ଇସ୍ରାଏଲର ରହିଛି ସକ୍ରିୟ ସହଯୋଗ ଭାରତର କୃଷି ଉତ୍ପାଦନ ବୃଦ୍ଧି ପଛରେ ରହିଛି ଇସ୍ରାଏଲି ପ୍ରଯୁକ୍ତିର ହାତ ସେଥିପାଇଁ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ଗସ୍ତ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆରମ୍ଭ ହେବ କୃଷି ସମ୍ପର୍କିତ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରୁ ଜୁଲାଇ 4 ତାରିଖ ଭାରତୀୟ ସମୟ ସନ୍ଧ୍ୟା 6:30 ଇସ୍ରାଏଲରେ ପହଞ୍ଚିବେ ମୋଦି ଇସ୍ରାଏଲ ଗସ୍ତରେ ପ୍ରଥମେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଏକ କୃଷି ଫାର୍ମ ବୁଲିବାର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ରହିଛି ଏହାପରେ ଇସ୍ରାଏଲ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ସହ ରାତ୍ରି ଭୋଜନ କରିବେ ମୋଦି ଜୁଲାଇ 5 ବୁଧବାର ଇସ୍ରାଏଲ ସମୟ ଦିନ 10:30 ଇସ୍ରାଏଲ ରାଷ୍ଟ୍ରପତିଙ୍କୁ ଭେଟିବେ ମୋଦି 11:30 ହେବ ଦ୍ୱିପାକ୍ଷିକ ଆଲୋଚନା ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମୋଦି ଏବଂ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନେତାନ୍ୟାହୁଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ ଅନୁଷ୍ଠିତ ଏହି ଆଲୋଚନାରେ ନିଆଯାଇପାରେ ଅନେକ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ନିଷ୍ପତ୍ତି ଦୁଇ ଦେଶର ସମ୍ପର୍କକୁ ନେଇ ବିଭିନ୍ନ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ହୋଇପାରେ ଆଲୋଚନା ଯାହା ଉପରେ କେବଳ ଭାରତ ଓ ଇସ୍ରାଏଲ ନୁହେଁ ବରଂ ସାରା ବିଶ୍ୱର ନଜର ରହିବ ଏଥିରେ ବିଭିନ୍ନ ଚୁକ୍ତି ଏବଂ ପ୍ରତିରକ୍ଷା ଯୋଗାଣ ସମ୍ପର୍କିତ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନିଆଯାଇପାରେ ମୋଦିଙ୍କ ଏହି ଗସ୍ତକୁ ନେଇ ଚିନ୍ତିତ ପାକିସ୍ତାନ କାରଣ ଭାରତ ଇସ୍ରାଏଲ ମଧ୍ୟରେ ସାମରିକ ଚୁକ୍ତିର ସିଧାସଳଖ ପ୍ରଭାବ ପାକିସ୍ତାନ ଉପରେ ପଡ଼ିବ ଏହି ଗସ୍ତକୁ ନେଇ ଭାରତରେ ଇସ୍ରାଏଲ ରାଷ୍ଟ୍ରଦୂତ
डानियल कामरन कहते मोदी तीन दिनिया गस्त समय इस्राएल प्रधानमंत्री मोदी पाखेपाखे ही रहिबे एथरु स्पष्ट जनापड़ी मोदी गस्त को केते गुरुत्व दौर इस्राएल सेपटे भारतीय वैदेशिक व्यापार मंत्रालय पक्षर कहु मोदी गस्तरे उभय देशर हितरे थिबा समस्त विषय आलोचना करा दिबो इस्राएल समय दिन दुईटे मिलित सांबादिक सम्मेलन को संबोधित करेंगे दुई प्रधानमंत्री यहां इस्राएल म्यूजियम बुली देखिए प्रधानमंत्री एथिरे भी मोदी सहित रहिबे बेंजामिन नेतन्याहु इस्राएल समय राति 9टा माने भारतीय समय राति 11:30 मिनिट जहां श्रीलंकर हेला जहां अमेरिकार हेला तहार पुनरावृत्ति हेबो इस्राएल रे कारण एतिकि बेले इस्राएल रे रहुतबा प्रवासी भारतीय एवं भारतीय वंशोद्भवंकु संबोधन करिवे प्रधानमंत्री 6 जुलाई इस्राएल समय दिन 11:30 इस्राएल रो अन्यतम गुरुत्वपूर्ण शहर हाइफा जाई भारतीय सैन्य को श्रद्धांजलि देवे प्रधानमंत्री मोदी यहां परे इस्राएल प्रमुख सीओ मान भेटे प्रधानमंत्री जो उभय देश मध्य पुंजीनिवेश व्यवसाय नुआ बाट खुली पारे एवं केवल अपेक्षा मोदी इस्राएल पहुंचा को सारा इस्राएल प्रतिनिधित्व करी बेंजामिन प्रधानमंत्री मोदी उद्देश्य ट्वीट कर मो बंधु मोदी ए ऐतिहासिक गस्त पर सारा इस्राएल अपेक्षा कर अपेक्षार इस्राएल अपेक्षा प्रधानमंत्री मोदी गस्त को साधारण नागरिकों आरंभ कर राष्ट्रपति मोदी को देखा एवं मोदी भाषण शुणा को अपेक्षा कर सारा देश सबुठ मोदी को नहीं चर्चा से तो इज्राएली प्रधानमंत्री आसुचंति बंधु आउ इज्राएल गणमाध्यम आसुचंति विश्वर सबुठ बड़ प्रधानमंत्री नमस्ते मोदी जी अमेरिका परे एवे इज्राएल मिशन इज्राएल आगर कौनसी देशर प्रधानमंत्री को दिया जाए एत गुरुत्व कौनसी प्रधानमंत्री गस्त को नहीं केबे भी एत उत्साहित नथिले इज्राएलवासी पीएम को गस्त पूर्वरु इज्राएल रे मोदी मानिया आपकी यात्रा शुभ हो मंगलमय हो इज्राएलवासी को घारी मोदी क्रेज कारण आसुचंती विश्वर सबुठारु बड़ प्रधानमंत्री एक आमे कहनु ए मत इज्राएल देशर नागरिकों ठू नेता और सेलिब्रिटी समस्त मुहरे एबे मोदी मोदी इज्राएल में आपका स्वागत है इज्राएल में आपका स्वागत है 70 वर्षरे इज्राएल जाउछंती प्रथम भारतीय प्रधानमंत्री केवल भारत काहीकि हुए तो आउ कौनसी देशर मुख्य गस्त को नहीं एते उत्साह देखा जाए इज्राएल रे इज्राएल विभिन्न गणमाध्यम सोशल मीडिया रे मोदी को जबरदस्त क्रेज एपरिक अमेरिका राष्ट्रपति ट्रंप भी अधिक चर्चित मोदी प्रधानमंत्री गस्त को नहीं इज्राएल दैनिक खबरकगज द मार्क लिखी इज्राएल आसुचंती विश्वर सबुठ बड़ प्रधानमंत्री एथिरे उल्लेख करा जाई मोदी 125 कोटी जनता नेता भारत भली एक द्रुत प्रगतिशील राष्ट्र रे से सफल नेतृत्व नेउछंती तेणु यह गस्त इज्राएल पाई अति गुरुत्वपूर्ण केवल मार्क नुहे देशर सबु प्रमुख खबरकगज नजर एवं मोदी गस्त उपरे जून 21 होइथिबा आंतर्जातिक योग दिवस को भी इज्राएल व्यापक प्रचार प्रसार करिछि एहि दिन को सारा देश में छुट्टी घोषणा भी करा जायतिला मोदी इज्राएल पहुंचा परे तांको स्वागत रे भारतीय जातीय संगीत गाइबे भारतीय वंशोद्भव इज्राएल गायिका लायरा
एहापर मोदी को भेटा को उत्सुक बेबी मोसो पाखक जिबे प्रधानमंत्री मोसो से ही भाग्यवान मध्यरु जने जे कि 26 एगार आक्रमण बेले नरिमन हाउस रे होइतिबा आक्रमण रु बंची जाइथिले जहाकु नै सारा देश उत्साहित कहा जाउची मोसो ही होई पारंती दुई देश मध्यरे संपर्क रो नुआ ब्रिज ब्यूरो रिपोर्ट ईटीवी न्यूज एवं नेबा एक विरति विरति पर जानिबा काही कि एते गुरुत्वपूर्ण मोदी ए इज्राइल गस्त उभय देशर आनुष्ठानिक कूटनैतिक संपर्क को पूरी 25 वर्ष दुई राष्ट्र मध्य संपर्क को मिल नुआ परिचय ए आशा उभय देशर कूटनैतिक क्षेत्र में हो कि सामरिक कृषि हो कि प्रजुक्ति सब् क्षेत्र में इज्राइल पर भारत एक बड़ बजार भारत पाई भी इज्राएल रही विशेष गुरुत्व उभय देश को ए गस्तर मिलिबो अनेक किछि दुई देश मध्यरे संपर्क पुरुणा एबे समय आसीछि एहाकु आगो को नेबारो सेति पाई तो मोदी को उद्देश्य रे इज्राएल प्रधानमंत्री कहिछन्ति मो बंधु आसुछन्ति विश्वर सबुठ बड़ प्रधानमंत्री आसुछन्ति 14 वर्ष पूर्वे इस्राएल राष्ट्रपति भारत गस्त पर सबुठ गुरुत्वपूर्ण गस्त उभय देशर गणमाध्यम होता सकारात्मक चर्चा आशा को आहुरी बढ़ाई 15 सेप्टेम्बर 1950 रे इस्राएल को एक स्वतंत्र राष्ट्र हिसाब रे मान्यता देता भारत पूर्व नेहरू आरंभ कर मनमोहन सिंह पर्यंत इस्राएल सह संपर्क को सबुबले गुरुत्व देआसुछि भारत छोट देश हेले भी विश्व रे इस्राएल रो रहिछि दबदबा जार फायदा नेबा को चाहिबो भारत सेपरि भारत रो बड़ बजार उपरे नजर रखिछि इस्राएल उभय देश मध्यरे सबुठ गुरुत्वपूर्ण प्रसंग हेउछि प्रतिरक्षा ए क्षेत्र रे इस्राएल रो सबुठ बड़ बजार हेउछि भारत आकलन अनुसार दुई देश मध्य वार्षिक एक बिलियन डॉलर रो सामरिक कारबार हुए रूसिया और अमेरिका पर इस्राएल होची भारत को अस्त्रशस्त्र जोगाउथिबा सबुठ बड़ राष्ट्र प्रधानमंत्री एक गस्त पर उभय देश मध्य बढ़ी पारे सामरिक कारबार कारण कारगिल युद्ध में इस्राएल निर्मित गोला बारूद एरियल ड्रोन और लेजर गाइडेड बम पर अस्त्रशस्त्र पाकिस्तान विरोध में भारत को देखी सफलता इतिहास को देखिले इस्राएल प्रति मोदी सकारात्मक मनोभाव से देश नुआ आशा आनी पूर्व गुजरात मुख्यमंत्री भाव में इस्राएल कृषि प्रतिरक्षा और अन्य प्रजुक्ति को प्रशंसा कर मोदी जहां इस्राएल आशा रखी एसबू क्षेत्र में लाभ रेस खासकर कृषि विज्ञान क्षेत्र में इस्राएल गवेषणा सारा विश्व आगुआ किदिन पूर्व महाराष्ट्र मुख्यमंत्री इस्राएल गस्तर जाते गस्तर उद्देश्य था महाराष्ट्र मरुड़ी प्रभावित अंचल इस्राएल कृषि विज्ञानी कौशल को अपणाइवा कारण जलाभाव सत्वे सेठाकर वैज्ञानिक स्वतंत्र प्रकार जलसेचन पद्धति विकास कर लाभ ने भारत हरियाणा महाराष्ट्र गुजरात चाषी 1992 रु भारत इस्राएल मध्य 200 मिलियन डॉलर व्यवसाय एवं 5 बिलियन डॉलर रखुच्छी से हीपरी भारत सह इस्राएल संपर्क पुराणा इस्राएल रुचार 85,000 रु अधिक भारतीय वंशोद्भव यासह 10,000 रु अधिक भारतीय एवं इस्राएल कहुच्छी मोदी भाषण शुणा को आसबे 4,000 रु अधिक यहूदी जो मैंने आशा रखिंट पालेस्टाइन को नहीं इस्राएल और यहूदी सपक्ष में मत रखे भारत प्रधानमंत्री 1950 रे इस्राएल को एक देशर मान्यता दी भारत किंतु एक सत दुई देश मध्य संपर्क एत भल के नाला केवल गणमाध्यम चर्चा यार प्रमाण नुहे इस्राएल नागरिकों उत्साह भी कहूँ सफल हो मोदी मिशन इस्राएल भारत इज्राएल स्वाभाविक बंधु उभय देश भितर होइछि अनेक समानता किभळे जानिबा ई छोट विरति परे विश्व दुई पुरातन सभ्यता दुई समुन्नत संस्कृति विश्व दुई द्रुत प्रगतिशाली राष्ट्र
शक्ति हेउ बा शत्रुता प्रजुक्ति हेउ बा गणतंत्र उभय देश पाखरे रहिछि अनेक समानता समान शत्रु मित्र समान परिस्थिति एवं व्यवस्था दे गति करथुबा उभय देश भितर रहिछि आहुरी अनेक समानता हजार वर्षर अधिक समय विश्वर विभिन्न भाग में शरणार्थी जीवन जीवा परे यहूदी माने निज मातृभूमि को फेरिले 1948 रे सृष्टि हला इस्राएल 1947 रे पैलेस्टाइन विभाजन द्वारा इस्राएल सृष्टि 1949 रे इस्राएल को मिलित जातिसंघ रे स्वीकृति प्रस्ताव विरोध रे वोट देतिला भारत तबे सेतबेले इस्राएल को समर्थन करथिले हिंदू महासभार अध्यक्ष विनायक दामोदर सावरकर और आरएसएस रो मुख्य माधव सदाशिव गोलवालकर जातिसंघ रे इस्राएल को स्वीकृति मिलवा परे बाध्य होई 1950 रे भारत इस्राएल को आनुष्ठानिक स्वीकृति देला सेतबेले प्रधानमंत्री नेहरू कहितिले आरब राष्ट्रगुडिक सह संपर्क कारण आमे ए प्रकार निष्पत्ति नै परनथिले या सत्वे नुआ दिल्ली रे इस्राएल दूतावास लागि अनुमति देनथिले भारत सरकार 1953 रे बॉम्बे रे इस्राएली कॉन्सुलेट लागि अनुमति दिया गला तबे 1990 पर्यंत इस्राएल सह भारतर संपर्क केवल नाकु मात्र थिला या पछर थिला मुख्यतः दुईटी कारण इस्लामिक अरब देशगुडिक सह संपर्क और देश भितरे मुस्लिम वोट बैंक उभय अरब और मुस्लिम को दृष्टि रे इस्राएल हेउछि एक विरोधी शक्ति या सत्वे युद्ध हेउ बा शांति समस्त परिस्थिति रे इस्राएल भारत को जगै आसुथिला समस्त प्रकार सहयोग भारत सरकार को ए मनोभाव रे परिवर्तन आसिला पीवी नरसिंह राव को अमल रे 1992 रे इस्राएल सह भारत रो आनुष्ठानिक कूटनीतिक संपर्क आरंभ होला सेबेठो विभिन्न क्षेत्र रे दुई देश रो संपर्क बढ़िबा को लागिला या पछरे भी रहिछि दुईटी कारण गोटिए हेउछि अंतरजातीय स्तर रे समान रणनीति ओ इस्लामी आतंकवाद पक्षरु उभय देशर सुरक्षा प्रति विपद अतीत रे भारत को अनेक प्रकार सहयोग करि आछि इस्राएल 1998 पोखरान विस्फोरण परे रूसिया और फ्रांस सहित इस्राएल भी भारत को कौनसी निंदा करनथिला सेपरे 1999 कारगिल युद्ध समय रे इस्राएल जोगाई देतिला सैटेलाइट और अन्य सामरिक सहयोग यापरे वाजपेयी सरकार समय रे प्रथम इस्राएली राष्ट्र मुख्य भाव भारत गस्तरे आसीथिले राष्ट्रपति एरियल शारोन सेतेबेले एहाको विरोध करथिले वाम दल और भारतीय मुस्लिम याबाद पैलेस्टाइन उपरे इस्राएल रो कार्यानुष्ठान को यूपीए सरकार बारंबार निंदा करछन्ती या पछरे थिला मुस्लिम वोट बैंक राजनीति 2014 रे नरेंद्र मोदी को नेतृत्व रे एनडीए सरकार क्षमता को आसीबा परे भारतर मनोभाव रे परिवर्तन आसीछि एबे मोदी को इस्राएल गस्त उभय देशर संपर्क को अधिक सुदृढ़ करिबो केवल सेतिकि नुहे एही गस्त काल रे मोदी को पैलेस्टाइन जीवार कार्यक्रम नाही पुणी अमेरिका राष्ट्रपति और पोप को व्यतीत केवल भारत प्रधानमंत्री को स्वागत करिवे निजे इस्राएली प्रधानमंत्री एथिरु स्पष्ट जे भारत इस्राएल केवल लोक देखाणिया नुहे बरम आंतरिक संपर्क अध्याय आरंभ करने को जाउछन्ते ब्यूरो रिपोर्ट ईटीवी न्यूज इज्राएल एमिती एक देश जहाँ सृष्टि जेमिती निहाती विपरीत परिस्थिति रे जहाँ एमिती एक देश जहाँ सर्वकालीन युद्ध एवं जरूरी परिस्थिति रे गति करुछे किंतु बड़ कथा हेउछि समस्त प्रतिकूलता भितरे भी लड़ाई करी इज्राएल निजकु विश्वर अप्रतिद्वंद्वी देश भावरे प्रतिष्ठित करि पारिछि विश्वर एकमात्र यहूदी देश इज्राएल देशर जनसंख्या न्यूयॉर्क रो जनसंख्या सह समान दिल्ली ठारु भी कम क्षेत्रफल देखिले तीनिटी इज्राएल मिश्रे राजस्थान समकक्ष होई परिबेनी इज्राएल रा हिब्रू भाषा विश्वर एकमात्र भाषा जहाकु मिलिछि पुनर्जन्म विश्वर एकमात्र राष्ट्र जेउठी महिलांक लागि भी सेनारे जोग देबा बाध्यतामूलक केवल महिला नुहंती स्कूल परे समस्त छात्र छात्री को सेनारे जोग देबाकु हुए राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री पिला भी एथिरु बाद नुहंती विश्व रे निजस्व सैटेलाइट सिस्टम थिबा नौटी देश भितरे निजकु सामिल करि पारिछि इस्राएल केवल सेतिकि नुहे एहा अन्य कोनोसी देश को निज सैटेलाइट सिस्टम रे सामिल करेनी
आज समय इस्राएल ही एकमात्र देश जो विंश शताब्दी तुलन में एकविंश शताब्दी में बढ़ी गछ संख्या। अमेरिका रूसिया और चीन पर इस्राएल वायुसेना चतुर्थ सर्वश्रेष्ठ। सेपरी पूरा देश में रही आंटी बालिस्टिक सिस्टम जाल जहांकि देशर सुरक्षा कवच कहिले भूल हेबनि। निजर जन्मदिन ठू आज पर्यंत 70 वर्ष भितर इस्राएल लड़ी 7 युद्ध जो अधिकांश इस्राएल को मिली सफलता। इस्राएल में प्रचलित मुद्रार भी रही स्वातंत्र दृष्टिहीन सहजरे जापारे कारण इस्राएल टंकारे रही ब्रेली लिपि। विज्ञान क्षेत्र में भी इस्राएल दबदबा विश्व सर्वाधिक घरे कंप्यूटर व्यवहारकारी देश होउछि इस्राएल। एपरिक माइक्रोसॉफ्ट विश्वर प्रथम पेंटियम चिप तैयारी करथिला एही देश। आपण व्यवहार करथुबा एंटीवायरस प्रथमे 1989 रे इस्राएल ही आनीथिला। देशरे कृषि रेकर्ड भी अन्य देश पाई उदाहरण 25 वर्षरे कृषि उत्पादन 7 गुणा बढ़ी किंतु पानीर व्यवहार अपूर्व भली रही। सर्वाधिक शरणार्थी रखिबारे भी सारा विश्व रे एक नंबर इस्राएल। छोट देश होई भी बड़ सफलता अन्य देश पाई आज भी सबुठ गुरुत्वपूर्ण देश तालिकार एक नंबर में रही स्टेट ऑफ इस्राएल। ब्यूरो रिपोर्ट ईटीवी न्यूज। भारत समस्त उदासीनता सत्वे भारत एक सर्वकालीन बंधु भाव निजक प्रमाणित कर इस्राएल युद्ध हेवा शांति समस्त परिस्थिति में बढ़ाई सहायतार हाथ मोदी को मिशन इस्राएल उभयू अधिक निकटतर कर आशा। आज स्पेशल रिपोर्ट को एट रखा नमस्कार।